नमस्कार दोस्तों। आज हमारे पास है एक एर्टिगा। आप लोग देख सकते हो, एर्टिगा डीजल। ठीक है, ये गाड़ी सेल्फ तो ले रही है बट स्टार्ट नहीं हो रही है गाड़ी। ठीक है, तो इसमें प्रॉब्लम तो छोटा सा है, बट आप लोग देखो पहले फ़िलहाल कि हम इसमें सब चीज़ चेक करके दिखाते हैं। हमें प्रॉब्लम पहले से पता चल गया है क्योंकि स्कैनिंग किए और सब कुछ किए, तो हमें प्रॉब्लम पता चल चुका है। अब देखो स्कैनिंग करेंगे। ठीक है, सेल्फ ले रही है गाड़ी, बट इसमें क्या है, सेल्फ ले रही है और चालू नहीं हो रही है। तो आप लोग देख सकते हो ये क्या बता रहा है, कैम सॉफ्ट सेंसर ए सर्किट बैंक वन सिंगल सेंसर। मतलब ये बोल रहा है कि आपका कैम सॉफ्ट का सेंसर काम नहीं कर रहा है। ठीक है, उसको साफ करके देख लेते हैं फ़िलहाल। लेकिन आप लोग वीडियो के साथ बने रहो, और वीडियो में हम दिखाएंगे आपको कि एक छोटा सा सिर्फ प्रॉब्लम है इसमें, जो कि इंजन का काम हुआ है इसका। ठीक है, इंजन का फुल कहीं काम करवाए हैं। और एक कांच डाउन कर देता हूँ मैं, नहीं तो लॉक होने का चांसेस रहता है। देख सकते हैं आप लोग, इसका फुल इंजन का काम कहीं करवाए हैं ये, और वो मैकेनिक जस्ट आने से मना कर दिया कि मैं नहीं आऊँगा चालू करने। तो इनको इंजन रिपेयर करवाए कितना दिन हुआ था? अच्छा, 2-3 महीना। ठीक है, कोई बात नहीं, उसकी भी गलती नहीं है। 2-3 महीना हो गया तो ये ज़्यादा से ज़्यादा 1-2 दिन 3 दिन में, हफ्ते भर में प्रॉब्लम होती है तो उसकी जिम्मेदारी है। बट लेकिन उसका ये हक बनता है कि आए, चालू करे और गाड़ी का जो भी प्रॉब्लम सॉल्व करे, पैसा ले अपना। ऐसा नहीं करना चाहिए दोस्तों। अगर आपने इंजन का काम किया है तो आके देख लो ज़रा। हाँ, इंजन का काम हुआ है। हाँ, ये दिख रहा है ना, सेंसर खोलो ज़रा, उसको साफ़ करके लगाएंगे। ये केम सॉफ्ट सेंसर है, देखो जो बता रहा था, यही केम सॉफ्ट सेंसर निकाल रहे हैं। केम सॉफ्ट सेंसर साफ़ करके लगा के पेट्रोल से, या WD-40 मार के, या आप बोल सकते हैं रेस्टॉप मार के साफ़ करेंगे। अगर आप कार वाले हो तो भी आपको देखना चाहिए वीडियो, और अगर आप कार का काम सीखना चाहते हो तो भी आपको वीडियो देखना चाहिए। फिलहाल आप लोग वीडियो के साथ बने रहो, लाइक सब्सक्राइब कमेंट ज़रूर किया करो यार। और किसी भाई का कमेंट था कि पार्ट 2 कब डालोगे, तो मैं बता दूं दोस्तों कि वो गाड़ी का काम सेकेंड ACM डाल के उसी टाइम हो गया था। बट गाड़ी वाला क्या है कि बोला अरे अब क्या वीडियो बनाओगे, तो वो छूट गया था, उसी दिन रात को हो गया था काम। दोस्तों आप लोग हमारे साथ बने रहो, और कैम शॉप सेंसर साफ़ करके देखते हैं। ठीक है, तो फिर देखते हैं, इसमें स्कैनिंग करेंगे। पहले सेंसर साफ़ कर लेते हैं। हाँ, थोड़ा इसको आप लोग देख सकते हो। ठीक है, कि इसको साफ़ करके थोड़ा हम लगा देते हैं। अब इसको फिर से हम स्कैन करेंगे, अगर पहले वो फिट करते हैं। ये है पेट्रोल, पेट्रोल से देखो हम साफ़ करेंगे। ठीक है, आपको क्या क्या बताया था, रेस्टॉप बताया था, WD-40 बताया था, और आप पेट्रोल से भी अच्छे से क्लीन कर सकते हैं। तो हम पेट्रोल से ही यूज करेंगे, पेट्रोल से क्लीन करके देखते हैं इसको। बट इसमें क्या प्रॉब्लम है हम आप लोगों को बताते हैं, और सामने देख लो आप। बताने से, ये कार के मतलब ओनर हैं, इनकी कार है। तो अभी देखो ये क्लीन हो गया, पूरा अच्छा क्लीन हो गया, पेट्रोल से क्लीन करिए। तो हम इसको अभी लगाएंगे। ठीक है, देखो
और चलो फिर वो एसी का गाड़ी ले लेते हैं उसमें। अभी फैन निकल के दिया नहीं, मैं घर पे सामान लेके जाना है। फ़िलहाल हाँ? ये ले लूँ फिर। ठीक। अब फिट करके इसको दोस्तों फिर से हम इसको इरेज करेंगे। इरेज करने के बाद देखते हैं फिर क्या कोड बता रहा है। ठीक है, ये अभी फिट हो चुका। अभी फिर से हम इसको स्कैनिंग करके देखते हैं दोस्तों। आओ चलो, ठीक है। अब फिर से हम स्कैनिंग करेंगे इसको। अभी इरेज करेंगे इसको, डिलीट करके देखेंगे कि वो फोल्ड कोड जाता है कि नहीं जाता। इरेज कर रहे हैं, ठीक है। नो फोल्ड कोड देखो हरा हो गया। अभी फिर से सेल्फ मारेंगे इसको। सिर्फ क्लीन किए हम तो नो फोल्ड कोड आया। सेल्फ मार रहे हैं, देखो सेल्फ मार रहे हैं। अब सेल्फ लग नहीं रहा है, ठीक है। क्रैंकिंग हो रहा है, बट क्या है कि क्रैंकिंग होने के बाद भी इसका मतलब स्विच ऑन ऑफ किए। अभी देखो दूसरा आ जाएगा। फिर से स्कैनिंग करेंगे इसको, फोल्ड कोड दूसरा बताने लगेगा। तो अगर आपके कार में ऐसा बता रहा है तो आपको क्या करना चाहिए वो भी देख लो, ठीक है। प्रॉब्लम छोटा सा है। देखो अभी क्या बताया था, अभी स्कैनिंग में आप लोग देखे थे कैमशॉफ्ट पोजीशन सेंसर सर्किट ए। देखो, ठीक है। तो इसमें ना तो डीजल में मतलब डीजल का जो सॉकेट होता है ना, डीजल आता है ना। आपको बता दे रहे हैं ऐसे सिर्फ सेल्फ ले रही है कार और स्टार्ट नहीं हो रही है। क्रैंकिंग कर रही है बट स्टार्ट ही नहीं हो रही है। तो आपको इस पोजीशन में आपको क्या करना चाहिए, इस सिचुएशन में क्या करना चाहिए वो देख लो आप लोग। ठीक है, देख रहे हो सेल्फ ले रही है बट बंद हो जा रही है, ठीक है। सेल्फ ले रही है और बंद हो जा रही है कार। तो अभी इसमें देखो क्या करेंगे। देखो सेल्फ ले रही है बट बंद हो जा रही है, मतलब इसमें डीजल भी नहीं आ रहा है। अब इसका पाइप निकालेंगे हम, ठीक है। चेक करेंगे डीजल में करंट आ रहा है कि नहीं आ रहा है। फायरिंग चेक करेंगे, इसका मिसिंग चेक करेंगे। हाँ, धुआं नहीं मारे गाड़ी, बराबर है। और इसमें डीजल का पाइप निकालो, डीजल का पाइप चेक करो। आप लोग वीडियो के साथ बने रहा करो, वीडियो पूरा देखा करो आप लोग, तो समझ में आएगा। और प्रॉब्लम है छोटा सा, प्रॉब्लम भी दिखाएंगे, लेकिन क्या हमको वीडियो दिखाना ज़रूरी है कि आपको समझ में आना मांगता है ऐसा ऐसा प्रॉब्लम होता है इसके रीजन से। अभी देखो इसको फिर से हम स्कैनिंग करना है। अभी देखो इसमें क्या बता रहा है, ठीक है। देखो अभी क्या बता रहा है, ECM PCM पावर रिले कंट्रोल सर्किट ओपन। पहले क्या बता रहा था, अभी क्या बता रहा है। तो इसका अब मतलब समझ लो, इसमें एक रिले होता है बैटरी के पास, जो होता है सबसे बड़ा रिले होता है, ठीक है। उसी को आपको निकालना है, या तो चेंज कर दीजिए या तो फिर उसको डायरेक्ट करेंगे। नहीं रिले लेके गए हैं, नहीं आपके पास रिले है, तो आप डायरेक्ट करके भी उसको चालू कर सकते हैं। बट अगर आपके पास कार है, आप मैकेनिक नहीं हो, तो मैकेनिक की सहमति लीजिए। मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, बैटरी के पास रहता है वो रिले, ठीक है।
और गाड़ी चालू हो जाएगी। इस सिचुएशन में देखो ये डीजल भी नहीं आता और ये रिले का प्रॉब्लम रहेगा तो, और ये बैटरी के बाजू में रहता है, बैटरी बस देखो देख रहे हैं सेल्फ लग रहा है पर चालू नहीं हो रही गाड़ी। अभी देखो ये बड़ा सा रिले होता है, उसको देखो हमने डायरेक्ट किया है, देख लो ठीक है। डायरेक्ट करने के बाद ये चालू हो गई गाड़ी। तो आपको सिर्फ रिले का काम करना है। अभी देखो चालू है गाड़ी, सुनो दो